हे भगवान, हई सूखा हई गर्मी के ना खाई जाए। अरे तनी बरसाव बरखा उरखा तो ले आवा। देखो तार खेते में दरार फाट गई के ना जियल जइया। बाप रे बाप। ए लपेटू भैया ई कैसे बतियावत लहो? भगवान से तो बतियावत नहीं तो अके नहीं के पता। गाँव जब में नहीं रहला का खाला नहीं, मतलब बारिश होते नहीं के सूखा पड़ गया। बताऊ नहीं से कहनी है भगवान कम से कम बरसाव। ये तो